परमात्मा हमने कौन से बुरे काम किए जो मेरी गोदी सुनी है और पहनाओ इस दुख को तो आप जानती हो। बिन पुत्र न शोभा होती है रानी, आंगन में बैठ के रोती है। बिन अनुकर मन को पल ढोती है, दुखिया दिल ही दिल में रोती है रानी। मेरी समझ में भगवान भी कभी कभी बहुत उल्टा कर देते हैं। आप लोग सोच रहे होंगे कि भगवान की गद्दी पे बैठे कथा कह रहे, भगवान की बुराई कर रहे। गोविंद भी कभी कभी उल्टा करते हैं, नहीं करते। कोयल जो मीठा बोलती है उसको काला बना दिया, बगुला जो ताल में मछलियां खाए रहो भाई बोरो बोरो। अंगूर की बेल काबुल में और ब्रज में जाओ तो कलीला ठाड़ो है कांटिन वालों। बिन पुत्र न शोभा होती है रानी, आंगन में बैठ के रोती है रानी। अरे काऊ के महल बने थे मरमर के, काऊ के एक झुपड़िया ना। अरे काऊ के द्वारे हाथी घोड़ा, काऊ के एक बकरिया ना। काऊ के नोट भरे फटिन में, काऊ में एक कोड़िया ना। काऊ के लड़का 10-10 खेले, आधार के एक छोरिया ना। अरे दुनिया के रखवारे राम, खबरिया मेरी ले लीजो। ओ दुनिया के रखवारे राम, खबरिया मेरी ले लीजो। पूरे दुनिया के रखवाले राम, खबरिया मेरी ले लियो। ओ दुनिया के पालनहार, खबरिया मेरी ले लियो। मेरी ले लीजो, खबर मेरा मोही ले लीजो। हो कि ओ दुनिया के रखवाले राम, खबरिया मेरी ले लियो। रानी सुनीति बहुत रोती है, परमात्मा हमने कौन से पाप किए जो मुझे एक बेटा न मिला। इधर आंगन में रानी सुनीति बिलख गई, उधर महाराज उत्तानपाद एक दिन राज दरबार में बैठे राजा के होठों पे बार बार खुशकी सी आती है। महाराज अपनी जीभ को पुनः पुनः होठों पे फिरा रहे, मंत्री की निगाह पड़ी तो मंत्री बोला, महाराज क्या बात